तोता और उसका बच्चा बर्फ का पेड़ लेकर आते हैं और पेड़ को जमीन पर लगाते हैं, फिर उसमें पानी डालते हैं। कुछ दिन में पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें बर्फ लगाते हैं। अब तोता उसी बर्फ को तोड़कर एक घर बनाते हैं और घर बनकर तैयार हो जाता है। एक दिन ये बड़ा तोता खाना लेने जाता है। तोता का बच्चा घर में सो रहा होता है। तभी भालू आकर घर को तोड़ देता है। तोता का बच्चा बर्फ से दबकर मर जाता है। जब बड़ा तोता आता है तो बच्चे को देखकर रोने लगता है, क्योंकि आपने फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किए।